तो हेलो दोस्तों, आज हम लाए हैं आपके लिए नया वीडियो। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये अपन ने खोल कर रखे हैं इंजन, गियर वगैरह, किक शाफ्ट, गियर नॉल। ये अपना स्प्लेंडर का इंजन हैगा। इसे अपन ने इंजन पूरा खोल लिए हैंगे। इसमें क्या प्रॉब्लम है, ऑयल खा रही है, इंजन ऑयल ख़त्म हो रहा है, धुआं मारती हैगी, स्मोकिंग आ रही हैगी। इसकी क्रैंक वगैरह भी ख़राब थी। क्रैंक दिखाते हैं, हालांकि ये खुल चुका है पहले भी। इसमें क्या डलेगा, बेरिंग वगैरह डलेंगे। और ये होती है ना कनेक्टिंग राड, इसमें डल चुकी है पहले भी लोकल वाली। तो अपन खोल के इसमें राड डलवाएंगे। इसकी डला हुआ है, ये क्या डला हुआ हैगा, लोकली वाली डली है, टी डला हुआ है। और इसका अपना हेड वगैरह के ऑयल डलेंगे नए। ब्लॉक में डला हुआ है 25 नंबर का पिस्टन। तो अपन डालेंगे इसकी ब्लॉक किट, या देखते कस्टमर जो बोलता है। और बताते हैं आपको, नेक्स्ट वीडियो में दिखाते हैं क्या सामान डलेगा उसमें। आप